हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आई होप आप सभी अपने घर में बहुत अच्छे होंगे। अब देखिए, हम कर रहे थे शॉर्ट्स की तैयारी, फिर शॉर्ट्स बनाते हुए हमने ब्लॉग शूट किया। उसमें क्या बना रही है मेरी बेटी खाना, क्योंकि कुछ दिन से मेरी तबीयत ख़राब चल रही है। मेरे दांत में बहुत ज़्यादा दर्द था। फिर हमने नाच धोया, बेटी ने भी हेल्प कराई, बेटी ने भी हेल्प कराई। बेटी ने यूट्यूब बाबा से देख कर अपने जीरा राइस सीखे, उसने जीरा राइस और दाल बना के देखी। ये देखिए बर्ड्स, जैसे हमारे घर बर्ड्स हैं ऐसे ही पड़ोस में भी हैं, तो हम उनके देखने गए। उन्होंने तो काफ़ी बड़ा पिंजरा और ये और वो बना रखा है। मैंने भी अपने हाथ में लिए, हाथ लगाने से कितने गिलगिले। फिर हमने उठाए अपना शस्त्र उठा के साफ सफाई की। फिर हमने खाना खाया। ये देखिए जिदा बहस करने के लिए इसके साथ और कुछ है नहीं। इसी के साथ हमारा ब्लॉग खत्म होता है। बाय बाय।